भाई अलार्म वगैरह तो बच्चे लगाते हैं, बड़े तो खतरों से खेलते हैं। हुआ कुछ यूं कि वीडियो में दिखाई दे रहे बुजुर्ग को सुबह मजदूरी के लिए जल्दी निकलना पड़ता है, लेकिन उन्हें सुबह जगाने वाला कोई नहीं है। तो भाई दादाजी ने सोचा कि जगाने वाला कोई नहीं है तो क्या हुआ, ट्रेन की आवाज तो है। फिर क्या था, खाट उठाया और रेलवे लाइन के ऊपर बिछा कर सो गए ताकि ट्रेन आएगी और उसकी आवाज से उठ जाऊंगा। अब भाई देखो, अलार्म बजा और आप उससे नहीं उठे तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर इस वाली अलार्म से नहीं उठे तो हमेशा के लिए उठ जाएंगे। वैसे शेयर कर दो उस दोस्त तक जो हर सुबह जल्दी नहीं उठ पाता।